जब कोई जाने की सोच लेता है ना, आप में बेशुमार कमियां खोज लेता है, ऐसा जता देता है कि सारी गलती आपकी ही है, मन में अंदर तक भर देता है कि काश आपने वो बात न कही होती या वो काम न किया होता तो आज हमारा रिश्ता नहीं टूटता। छोड़कर जाने वाला चला जाता है, पर आपके अंदर गहरा गिल्ट देकर जाता है, वो इसलिए कि आप जिंदगी भर रिग्रेट करें और वो बड़ी आसानी से खुद को सही साबित कर आपके दिल को गिल्ट के बोझ से दबा देता है। ऐसा वो अपनी खुशी के लिए करता है ताकि उसके मन में किसी तरह का अपराध बोध या गिल्ट ना रहे और वो आसानी से मूव ऑन कर सके। ये होता है ब्लेम गेम, सारी गलती आपकी निकाल कर आपको जिंदगी से निकाल देने का ब्लेम गेम, ताकि पूरी जिंदगी आप रिग्रेट करते रहें। रिश्तों में गलतियां कौन नहीं करता, उसने भी तो बहुत सी की होंगी, एक नहीं हजार की होंगी, पर आपने माफ़ कर दिया होगा या भूल गए होंगे, क्योंकि चाहते हैं आप उन्हें, कभी खोना नहीं चाहते। प्यार के साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत है, जिससे करो वो आपको नहीं करता और जो करता है वो खामियां नहीं सिर्फ खूबियों को देखता है। इस दौर में प्यार बड़ा प्रैक्टिकल हो गया है और जो प्रैक्टिकल हो जाए वहाँ प्यार कहाँ। प्यार तो हमेशा दिल से होता है, दिमाग से बिजनेस किया जाता है यार। तो कोशिश हो कि कोई गलती ना हो, और हम इंसान हैं, गलतियाँ करते आए हैं, आगे भी करेंगे, गलती को सुधारने का मौका दिया जाता है। ब्लेम गेम खेलकर किसी को जिंदगी से आउट नहीं किया जाता, पर दुनिया का रिवाज ही यही है मेरे दोस्त, जाने वाला अपने दिल का हर बोझ आप पर डाल कर जाता है, ताकि कोसते रहो खुद को पूरी जिंदगी, जो गया उसे जाने दो, खेल लेने दो उसे ब्लेम गेम, बस तुम अपना मन देखो, अपनी सच्चाई पर फोकस करो और याद रखो छोड़कर वो गए हैं तुमको, तुम तो साथ रहना चाहते थे। कुछ गलतियां हुई हैं तो उन्हें सुधारो अपने लिए, उन्हें भी धन्यवाद दो हमारी जिंदगी का सबक देने के लिए। जैसे प्यार एक तरफा नहीं होता, वैसे ही गलतियां भी एक तरफा नहीं होती। हाँ, कुछ गलतियों की माफी नहीं होती, पर अगर सारा ब्लेम वो तुम पर डालकर जा रहे हो ना, तो मुस्कुराते हुए उन्हें जाने दो, क्योंकि वो अपनी कमियां, अपनी गलतियां आप पर थोप कर जा रहे हैं। अपना ख्याल रखना, क्योंकि आपका ख्याल रखने कोई और नहीं आएगा।